आज हम देखेंगे कि माय टीवीएस स्मार्ट एंड्रॉयड प्लेयर T5L में ब्लूटूथ कॉलिंग बैकग्राउंड साउंड इश्यू को कैसे फिक्स कर सकते हैं। सबसे पहले ब्लूटूथ ऐप को ओपन कीजिए। उसके बाद राइट साइड में दिए गए सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आपको माइक्रोफोन गेन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। अगर माइक्रोफोन गेन मीडियम, हाई या मैक्स पर सेट है तो इसे लो पर सेट कर दीजिए। इस सेटिंग को चेंज करने के बाद ब्लूटूथ कॉलिंग के दौरान आने वाली बैकग्राउंड नॉइज काफी हद तक कम हो जाएगी और आप बिना किसी डिस्टरबेंस के क्लियर कॉलिंग का एक्सपीरियंस ले पाएंगे। अगर इसके बाद भी आपको कोई इश्यू या क्वेरी आती है तो आप माय टीवीएस कस्टमर सपोर्ट हेल्पलाइन से कांटेक्ट कर सकते हैं।